وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهن ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان فمن لم يتب فأولئك هم الظالمون صدق الله العظيم تمام قسم کی تعریفیں و بڑائی و بزرگی اللہ رب العزت کے لیے ہے جو ہمارا حقیقی مالک ہے حقیقی خالق ہے حقیقی مدبر ہے لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا اور میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے اسی طرح ہمیں جنات الفردوس میں جمع کریں آمین یا رب العالمین جیسے ہی رمضان گزرا ہم میں سے اکثر و بیشتر لوگ گویا کہ رمضان میں تھے ہی نہیں رمضان کے مبارک مہینے میں جس کا مقصد اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم پر روزے فرض قرار دیے ہیں جیسے اس سے پہلے والوں پر فرض قرار دیے گئے تھے لعلکم تتقون تاکہ تمہارے اندر وہ تقویٰ پیدا ہو جائے تو رمضان کریم کا مقصد بندے مومن کی زندگی میں تقویٰ لے کر لائیں وہ اللہ سے ڈر کر حلال کام کریں اور اللہ سے ڈر کر حرام کاموں کو چھوڑیں یہی اصل مقصد ہے جس کے لیے رمضان کا مہینہ ہر سال لایا جاتا ہے اور یہ بھی رمضان کے مہینے کے تعلق سے کہا گیا کہ من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه جس کسی نے روزہ رکھنے کے باوجود گندی بات نہیں چھوڑی جھوٹ نہیں چھوڑا زبان کو درست نہیں کیا ایسے آدمی کا بھوکا پیاسا رہنا کوئی فائدہ مند نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تو یہ رمضان کا مہینہ زبان کی حفاظت اور ساتھ ساتھ تقویٰ جیسے اہم چیز کی پریکٹس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی لے آتا ہے جیسے ہی رمضان کا مہینہ گزرا ہم دیکھتے ہیں کہ وہی مسجدیں جو رمضان کے مہینے میں بھرا کرتی تھی رمضان جانے کے ساتھ ساتھ خالی نظر آ رہی ہیں وہی مسجدیں جس میں لوگ بڑی تعداد میں آتے تھے
तरावी की नमाज पढ़ते थे, तहज्जुद की नमाज पढ़ते थे, लेकिन जैसे ही रमजान का महीना शुरू हुआ हम देखते हैं कि मस्जिदें मरसियां खां हैं कि नमाजी नहीं, कि मस्जिद में फिर वही रफ्तार बेढंगी जो पहले थी अब भी है, वही अंदाज से हमारी उम्मत मुस्लिमा काम कर रही है। अजीज साथियों, ये रमजान के साथ बेहतरीन सलूक नहीं। अगर किसी ने रमजान के महीने में सच्चे दिल से मेहनत की है तो वो अपने आमाल को रमजान के बाद भी बाकी रखने की कोशिश करता है, अगरचे के रमजान जैसा नहीं, लेकिन हर तल मकदूर कोशिश करता है कि वो रमजान के किए हुए आमाल को अपने पास बाकी रखे, कम अज कम हराम चीजों से अपने आप की हिफाजत करें, हराम चीजों में अपने आप को मुलव्वस ना करें। जैसे रमजान के महीने में खाना पीना हलाल था, लेकिन इसने दिन में अल्लाह से डर कर खाना पीना छोड़ दिया था ताकि अल्लाह की रजा जोई हासिल हो। तो रमजान के बाद कम से कम बंदे मोमिन की कोशिश होनी चाहिए कि हराम से अपने दामन को महफूज रखे, हराम चीजों से अपने नजरों की हिफाजत करें, हराम चीजें जबान में ना आए। कितने ऐसे मुसलमान हैं जो रमजान के महीने में अपनी जबान की हिफाजत करते थे, जबान से कोई गाली नहीं निकालते थे, जबान से कोई गीबत नहीं करते थे, जबान से कोई नमीमत चुगलखोरी नहीं करते थे, जबान गंदी नहीं होती थी, लेकिन जैसे ही रमजान का महीना चला गया अल्लाह अकबर इनकी जबान वैसे ही हो गई जैसे रमजान से पहले थी। अजीज साथियों, हम किसे धोखा दे रहे हैं? क्या हम अल्लाह को धोखा दे रहे हैं कि अल्लाह के सामने बता रहे हैं कि हम रमजान के महीने में अच्छे रहेंगे और रमजान चले जाए तो हम ऐसे ही रहेंगे? ये तो रमजान के मकसद के खिलाफ है। तो रमजान में जैसी जबान की हिफाजत हुई वैसी जबान की हिफाजत होनी चाहिए। ये जो जबान है ये तमाम मुसीबतों की जड़ है, तमाम परेशानियों का मरकज यही जबान है। ये जबान से आदमी जन्नत हासिल कर सकता है, ये जबान से आदमी नऊज बिल्ला जहन्नम में जा सकता है, ये जबान जिससे अल्लाह का जिक्र किया जा सकता है, ये जबान से नऊज बिल्ला कुफर और शिर्क भी किया जा सकता है। तो इस जबान की हिफाजत जो रमजान के महीने में हमने प्रैक्टिस की उसकी जरूरत है कि हम इसे बाकी रखें और आने वाले दिनों में भी इस जबान की हिफाजत करते रहें। आज हम इस खुतबे में जबान को लेकर चंद अहम बातें आपके सामने रखना चाहते हैं। जबान, जैसे कि मैंने आपको बताया, एक बहुत ही अहम अजू है, एक बहुत ही अहम चीज है जिसे अल्लाह ने इंसान के जिस्म में रखा है। यहां तक कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में इरशाद फरमाते हैं कि जब बंदे मोमिन सुबह हासिल करता है तो जैसे ही सुबह उसे आ मिले तो जिस्म के पूरे आजा, पूरे पार्ट्स ऑफ द बॉडीज ये कहते हैं कि अल्लाह हमें इस जबान से पनाह दे दे। हाथ कहता है कि मुझे इस जबान के शर से बचा ले, पैर कहता है कि मुझे इस जबान के शर से बचा ले, पेट कहता है कि मुझे इस जबान के शर से बचा ले, क्योंकि ये जबान तमाम शरों की मां बन जाती है अगर इसका इस्तेमाल सही नहीं किया जाए। ये जबान एक तलवार जैसी है, अगर किसी ने इसे चलाना नहीं जाना तो दूसरों को नुकसान पहुंचाने से पहले खुद को नुकसान पहुंचा लेता है। तलवार का जख्म सूख जाता है, जैसे कि शायर ने कहा, जरहा तो त्यान इलाहा इल्तियामु वला इल्तामु मा जरहा लिसानु। ये जो खंजर, ये जो चाकू, ये जो तलवार है, इसके दिए हुए जख्म सूख जाते हैं लेकिन जबान के दिए हुए जख्म सूखते नहीं, शायर कहता है, क्योंकि जबान से जो बात निकलती है आप उसे वापस नहीं ले सकते। कमान से तीर निकलने के बाद आप वापस उस तीर को ले नहीं सकते। तो जबान तमाम मुसीबतों की जड़ है। मुआज़ बिन जबल की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज़ बिन जबल को इस्लाम की खूबी बताई, पूछा कि मैं तुम्हें इस्लाम की खूबी बताऊं, तो मुआज़ बिन जबल ने कहा हाँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की खूबी बताई, ईमान के अरकान बताए, जिहाद की अहमियत बताई, तहज्जुद की नमाज की फजीलत सुनाई, अच्छे खैर की चीजों की पूरी तफसील सुनाई। और मुआज़ बिन जबल वो लंबी हदीस सुनकर सेरी महसूस करते हैं, गोया कि वो पूरे खैर को हासिल कर गए थे। उसके बाद नबी सासल में कहा, अय मुआज़ अला उखबिरू का भी मला की जैली का कुल्ले, मैंने जितनी भी अच्छी बातें तुम्हें बताई इन तमाम बातों का निचोड़ क्या मैं तुम्हें नहीं बताऊं?
ये खैर की बातें जिनका ताल्लुक इस्लाम से है, ये खैर की बातें जिनका ताल्लुक ईमान से है, ये खैर की बातें जिनका ताल्लुक इबादात से है, तहज्जुद से है, जिहाद से है। माशाअल्लाह तबारकअल्लाह। नबी सासम कहते हैं कि क्या मैं इन तमाम खैर की कुंजी तुम्हें नहीं दे दूं, ये तमाम खैर का निचोड़ नहीं सिखा दूं तुम्हें? तो मुआद बिन जबल कहते हैं कि या रसूलल्लाह आप जरूर बताइए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जबान को अपने हाथ से पकड़ा, पकड़ कर कहा कुफ अलैका हाजा, ए मुआद बिन जबल इस जबान को काबू में रखना, इसे पकड़े रखना, इसे थामे रखना। तो मुआद बिन जबल के होश व हवास उड़ गए। मुआद बिन जबल ने कहा या रसूलल्लाह इन्ना लमुआखदुना बिमा नतकल्लमु बिह, या अल्लाह के रसूल हम जो बोलते हैं क्या उस पर भी पकड़ है? मुआद बिन जबल ये समझ रहे थे कि आदमी जब कोई गलती करता है तो उस पर पकड़ है, जैसे नऊज बिल्ला जिना हो गया, नऊज बिल्ला दूसरी हरकतें होगी, इन पर पकड़ होगी। लेकिन जो आदमी बोलता है, जो अल्फाज नजर नहीं आते, जो जबान से निकलते हैं, क्या इस पर भी पकड़ है? तो मुआद बिन जबल ताज्जुब से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सकीलत का उम्मू का या मुआद, अय मुआद तेरी माँ तुझे ना पाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जुमला उस वक्त कहा करते थे अगर किसी भी चीज की अहमियत को बड़ा चढ़ा कर बताना था, किसी भी चीज की अहमियत को बताना होता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे जुमले इस्तेमाल करते हैं, सकीलत का उम्मुक, तरीबत यदाक, इस किस्म के जुमले इस्तेमाल करते हैं। अगरचे के जाहिरी तौर पर इसके माने उतने अच्छे नहीं होते, लेकिन अरब इन जुमलों को इस्तेमाल करते हैं किसी भी चीज की अहमियत को दिखाने के लिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सकीलत का उम्मुक या मुआद, ऐ मुआद तेरी माँ तुझे ना पाए, ये तू क्या कह रहा है, ये तू क्या कह रहा है? हल युकुब्बुन नासु फिन्नारी इल्ला हसाइदु अलसिनतिहिम, ऐ मुआद बिन जबल लोगों को जहन्नम में क्यों फेंका जाएगा, लोगों को जहन्नम में उठा उठा कर क्यों झोंका जाएगा, उनके सर के बल जहन्नम में उन्हें क्यों फेंका जाएगा जानते हो? मुआद बिन जबल ने कहा या रसूलल्लाह बताइए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये जहन्नम में जाने की बुनियादी वजह ये जबान की कमाई हुई अमल है, जबान की कमाई हुई चीजें हैं जिनकी वजह से लोग जहन्नम में जाएंगे, नऊज बिल्ला। तो जहन्नम में कसरत से लोग जाएंगे, उनके गुनाह क्या होंगे? उनके गुनाह ये जबान से जुड़े हुए होंगे, अल्लाह हिफाजत फरमाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस में इरशाद फरमाते हैं इन्ना मिन अकबरिल कबाइर अय्यलअनु रजुल वालिदैह, तमाम बड़े गुनाहों में से एक बड़ा गुनाह यह है कि एक आदमी अपने वालिदैन पर लानत भेजे, अपने वालिदैन को गंदी बातें कहें, अपने अम्मी व अब्बा को गालियां दे, ये आदमी बड़ा गुनाह करता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह ऐसे कैसे हो सकता है कि एक आदमी खुद अपने बाप को गाली दे, एक आदमी खुद अपनी माँ को गाली दे, ऐसे कैसे मुमकिन है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फयसुब्बु अबाहु फयसुब्बु अबाह व यसुब्बु उम्मुहु फयसुब्बु उम्मुह, एक आदमी दूसरे की बाप की गाली देता है तो वो आदमी बदले में उसके बाप की गाली देता है, गोया के इसने अपने बाप की गाली उस आदमी के मुंह से निकाली है, उस आदमी के बाप को गाली देकर, और इस आदमी ने अपनी माँ को गाली दी है, उस आदमी के माँ को गाली देकर उसके जबान से गाली निकाल कर। माँ बाप की गाली देना ये बड़े गुनाहों में से है। आज हम देखते हैं लोग बड़े आराम से, बड़े आराम से, कोई दिक्कत नहीं होती, ऐसे ऐसे गालियां हैं नऊज़ बिल्ला के आदमी पूरे खानदान को नऊज़ बिल्ला जिनाकार बता देता है, पूरे खानदान को जिना करने वाला बता देता है, पूरे खानदान को नऊज़ बिल्ला गंदे काम करने वाले बता देता है। इस किस्म की गालियां होती हैं, कोई उठा किसी को कह दिया कि तू क्या है, तेरा बाप क्या है, तेरा बाप फुला है, बाप को गाली देता है, उठता है तेरी माँ क्या है और तेरी माँ उसकी माँ को गाली देता है, नऊज बिल्ला। इस तरीके से जब आदमी दूसरे के बाप को गाली देता है बदले में उसने इसके बाप को गाली दी, गोया कि इसने अपने बाप को गाली दी, उसने उसकी माँ को गाली दी तो उसने बदल में उसकी माँ को उसने गाली दी, गोया कि इसने अपनी माँ को खुद गाली दी है। जी साथियों, आज हमारे मुआशरे में ये ऐसी गंदी चीजें देखी जाती हैं। आजकल तो ट्रेंड है, आजकल तो स्टाइल है कि आदमी गाली से बात शुरू करे और गाली पर बात खत्म करे, और गाली देना आज हमारे मुआशरे में कोई एक चीज है ही नहीं। और बड़े बड़े सेलिब्रिटीज,
और बड़े बड़े डिग्निटरीज जो भी होते हैं टीवी चैनलों में बैठकर, टीवी में बैठकर लोगों के सामने आकर, सोशल मीडिया में आकर गालियां देते हैं और लोग सुनते हैं, कहते हैं कि ये तो हमारी जबान का एक हिस्सा है, हमारे कल्चर का हिस्सा है। देखिए कैसी गंदगी फैलाई जाती है। ये जो जबान है ये जिन चीजों को कहती है दिल उसे करता है। क्यों इस्लाम में कहा गया कि इस जबान की हिफाजत करें? किसी ने किसी को कुछ कह दिया तो इसमें हो क्या जाएगा, ये सवाल पैदा हो सकता है। किसी ने किसी को कुछ कह दिया अब इसे क्या होगा, ये तो जबान अल्फाज ही थे। इस्लाम कहता है कि नहीं, तुम कहोगे आज लेकिन कल करोगे। ये जबान अगर किसी चीज की आदि हो जाए दिल उसे मुतासिर हो जाता है और वो बात दिल में दाखिल हो जाती है। अब जब बात दिल में दाखिल हो जाती है जिस्म के दूसरे आजा उसे करना चाहते हैं। ये जबान इसका ताल्लुक दिल से है और ये जिस्म के जितने भी आजा, जिस्म के जितने भी पार्ट्स हैं ये सब दिल से जुड़े हुए हैं। जबान दिल को खराब करती है और दिल जिस्म के पूरे हिस्सों को खराब करता है। इसलिए जबान में जो भी लफ्ज लाएं सोच समझ कर लाएं। इसीलिए कहा गया अलआकिलु लिसानुहु मदफूनुन तहत अक्ले, अलआकिलु लिसानुहु मखबूउन तहत अक्ले। अकलमंद आदमी वो है जिसकी जबान उसके अकल के नीचे दफन है। अकलमंद आदमी वो है जिसकी जबान उसके अकल के नीचे दफन है। माना ये कि कहने से पहले सोचता है, बोलने से पहले उस पर गौर करता है और फिर जबान से उस लफ्ज को निकालता है। बेवकूफ आदमी वो है, कम अकल आदमी वो है, जाहिल आदमी वो है जो बोल देता है और बाद में सोचता है, जबान से कह देता है और बाद में सोचता है। ये आदमी, इसके अंदर जहालत है। ये मुनाफिकीन की सिफत है कि जो कहते हैं और बाद में सोचते हैं। लेकिन मोमिन वो होता है कहता है, पहले सोचता है और फिर कहता है। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में इरशाद फरमाया इन्नर रजुल लयतकल्लमु बिकलिमा। कभी कभार होता यह है कि एक आदमी एक लफ्ज कहता है और वो लफ्ज के अंदर खैर होता है, उस ताल्लुक से उसने सोचा भी नहीं, लेकिन ये खैर का लफ्ज इतना दूर उसे पहुंचा देता है कि सीधे उसे जन्नत में दाखिल करा देता है। कभी कभार होता यह है कि एक आदमी बगैर सोचे समझे ऐसी गंदी बात बोलता है, ऐसे गलत बात कहता है, शर की बात कहता है, उस ताल्लुक से उसने गौर व खौज किया ही नहीं, बगैर सोचे समझे उसने कह दिया, तो ये कलिमे की वजह से, एक लफ्ज की वजह से इसे जहन्नम के गड्ढे में कई साल तक गिरते रहना पड़ता है। तो ये जबान मुसीबत है। इसे चलाने से पहले आदमी सोच ले, इसे इस्तेमाल करने से पहले आदमी सोच ले। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया लैसल मुमिनु बिततआन वलल लआन वलल फाहिश वला बदीउल लिसान। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मोमिन, मोमिन गंदी बात, लान तान वाली बात नहीं करता। लान तान का मतलब यह है कि हमेशा दूसरों के अंदर खामियां तलाश करे, हमेशा दूसरों के अंदर बुराई तलाश करे और हमेशा नुक्ता चीनी करें। दूसरों से मिले तो सबसे पहले उनकी बुराई बताएं, तुम्हें तो वो करे सो आदमी इतना जी, तुम्हें ये करे सो आदमी इतना जी। इसे कहते हैं तान। लान उस आदमी को कहते हैं जबान खोले तो गारत की बातें होती है ना, मट्टी पड़ो, गारत हो को जाओ, मर को जाओ, ऐसी जो अल्फाज होते हैं इसे कहते हैं लान। नबी सासम कहते हैं लैसल मुमिनु बिततआन वलल लआन वलल फाहिश वला बदीउल लिसान। मोमिन लान तान करने वाला नहीं होता। मोमिन जबान खोलता है तो गारत गिरी को नहीं बुलाता। मोमिन जबान खोलता है तो बर्बादी के बातें नहीं करता। जबान खोलता है हमेशा उसके नेगेटिव टॉट्स नहीं होते, बल्कि वो पॉजिटिव बोलता है और बोलता है तो फायदे वाली चीज बोलता है, वरना खामोश रहता है। और उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वलल फाहिश, फहश की बातें नहीं होती। आज हमारे मुआशरे में नौजवान नस्ल को ले लीजिए आप, बुजुर्गों को ले लीजिए आप, सब को ले लीजिए आप, आम तौर पर मजलिसों में ये फहश की बातें होती रहती हैं, गंदी बातें होती रहती हैं, औरतों को लेकर, दूसरी चीजों को लेकर पूरी बातें होती रहती हैं। और आजकल तो देखने का भी सिलसिला शुरू हो गया है, अच्छे अच्छों के छक्के छुड़ गए हैं, बड़े बुजुर्गों के पैर जमीन से निकल गए हैं, ऐसी बुरी बला हमारे मुआशरे में आ गई है। ये जो गैजेट्स हैं इसका इस्तेमाल
अगरचे के फायदेमंद है लेकिन आम तौर पर लोग इसे बुराई में इस्तेमाल करते हैं। अल्लाह हिफाजत फरमाए। नौजवानों के चेहरों को देखते हैं कि चेहरों में नींद नहीं है। पूछा जाता है, भाई कल तू सोया? कहता है कि मैंने नहीं सोया, रात के 2 बजे मैंने सोया, रात के 3 बजे मैंने सोया। क्यों भाई? तो उसके सामने तो गैजेट था, वो तो देखता रहा। सुबह की फजर की नमाज गई और उसके बाद चेहरे से नूर गया और जबान की तासीर गई और सेहत चला गया, जिस्म चला गया, साइकोलॉजी चली गई, मेंटालिटी मर गई, आदमी जिंदा नाश की तरह चलता घूमता है। नऊज़ बिल्लाह, ये आज हमारे मुआशरे में ऐसी चीजें देखने को मिल रही हैं। नौजवान रातों में सोते नहीं, ये मुरी वाला हाथ में लेकर इसे देखते रहते हैं और इसमें ऐसी जाजिबियत इन लोगों ने बनाई है, ऐसा मैग्नेटिक फोर्स लगा दिया है कि एक वीडियो के बाद दूसरा वीडियो, दूसरे के बाद तीसरा वीडियो, तीसरे के बाद चौथा, सिलसिला खत्म होता ही नहीं है, ये सिलसिला जाते रहता है। अब उसके बाद आदमी की नजर गई, आदमी का दिल गया, दिमाग गया, नमाजें गई, दिल और दिमाग में बुराई भर गई, दिल और दिमाग में गंदी बातें भर गई। ऐसे जहन, ऐसा दिल खैर कैसे सोच सकता है? ऐसे दलदल से निकलना तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसलिए अजीज साथियों, बुजुर्गों, ये जो गैजेट है इसके अंदर फायदा है लेकिन इसके बुराइयां बहुत ज्यादा हो गए, इसलिए इसे सिर्फ जरूरत पर इस्तेमाल करें। लोग पूछते हैं कि इन चीजों से बचे कैसे, इन बुराइयों से बचे कैसे? गवर्नमेंट कहता है कि एक फॉर्म आप ऑनलाइन में भेज दें, गवर्नमेंट कहता है कि आप बिल ऑनलाइन में भर दें, गवर्नमेंट कहता है कि फुला ऐप आप डाउनलोड कर ले, इससे आप बिल भर दें, इससे आप टैक्स भर दें, तो हर चीज इस गैजेट से जुड़ गई है। तो ऐसे मौके पर गैजेट्स में रहना है, इन मोबाइल्स को इस्तेमाल करना है, इन स्मार्टफोन्स में रहना है, साथ साथ बुराई से कैसे बचना है? तो इसका हल यह है कि आप गैर जरूरी इसे उठाइए नहीं, जब जरूरत पड़े इसे खोलें, काम खत्म होने के साथ इसे बंद कर दें। बुराइयां आगे बढ़ती उस वक्त हैं जब आदमी इसे गैर जरूरी इस्तेमाल करता है। कहता है कि मेरे पास 10 मिनट हैं, चलो मैं फलां चीज को सर्फ करता हूं, चलो मैं फलां चीज को देखता हूं, वहां से कूदता है वो एक दूसरी जगह पहुंचता है, वहां से तीसरी जगह। अब ये सिलसिला खत्म होता ही नहीं, ये इसका काम चले गया, इसने अपने काम को छोड़ दिया, इसी में बैठा हुआ है, सारा वक्त इसमें लगा दिया है। अब नौजवानों का मामला यह हो गया है कि स्कूल्स में, कॉलेजेस में उन्हें कहा जाता है कि भाई जाके मैदान में खेलो, जाकर खेलो, जाकर फिजिकली हरकत करो, जिस्मानी हरकत करो, क्योंकि आजकल के नौजवान पूरे गेम्स खेलते हैं, माशाल्लाह उन्हें पूरे गेम्स आते हैं। क्रिकेट भी खेलता है एक बच्चा फुटबॉल भी खेलता है, एक बच्चा वॉलीबॉल भी खेलता है, एक बच्चा कबड्डी भी खेलता है, सब खेलता है माशाल्लाह, लेकिन सब मोबाइल में, पूरे गेम्स वो खेलता है मोबाइल में, मैदान में उतर कर नहीं खेलता, क्योंकि मोबाइल ही में सब कुछ हो गया। वो समझता है कि मोबाइल ही में मैं माहिर बन गया, मोबाइल ही में मैं फलां गेम का माहिर बन गया। अब उसके बाद ना उसकी जिस्म की हरकत होती है, वो बैठे रहता है तो पेट के मसाइल आ गए, आंखों के मसाइल आ गए, हड्डियों के मसाइल आ गए। उसकी उम्र 20 साल की है, बीमारियों का अड्डा बन गया है। उसकी उम्र 21 साल की है, बीमारियों का अड्डा बन गया है। नऊज़ बिल्लाह, ये मुसीबतें हैं उस वक्त होती हैं जब आदमी गैर जरूरी इसमें टाइम सर्फ करता है। अगर कोई काम नहीं है इसे खोलिए ना, अगर कोई काम है तो खोलिए और उसके बाद फौरन बंद कर दीजिए। अगर आप इस नुस्खे में अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आपको जरूर फायदा होगा, जैसे कई लोगों को हुआ। गैर जरूरी इसे मत खोलिए। तो मैं बता ये रहा था, ये जो जबान की मुसीबतें आप ये सोशल मीडिया में देखते हैं कि लोग खुल्लम खुल्ला गंदी बातें करते हैं, उसके पीछे मकसद ये होता है कि आदमी गंदा हो जाए, सुनने वाला आदमी गंदा हो जाता है। मैंने सुना है कि फिल्मों में गंदी गालियां दी जाती हैं, धड़ल्ले से गालियां दी जाती हैं। लोग कहते हैं कि गालियां देना अब तो कोई मामला है ही नहीं, कोई किसी ने माँ को गाली दे दी, किसी ने बाप को गाली दे दी, किसी ने बहन को गाली दे दी। गालियां बकना ये हीरो का कमाल होता है, नऊज़ बिल्लाह। गालियां बकना ये कैरेक्टर को ताकत देती है और कैरेक्टर गालियां देकर लोगों में मशहूर होता है, नऊज़ बिल्लाह। ये होता क्यों है? वो इसलिए कि इसके पीछे शैतानी लोग कार फरमा हैं। वो चाहते हैं कि देखने वाले बड़े मजे से देखें और उनके पैकेटों को खाली करें, उनके पैकेटों के पैसे निकालें। ये जितने भी ये जो कैरेक्टर्स, ये जितने भी जो स्टार्स हैं, ये कोई डोनेशन के लिए एक्टिंग नहीं करते,
ये 50-50, 100-100 करोड़ लेते हैं, और 50-50, 100-100 करोड़ लेते किससे लेते हैं? ये हमारे ही लोग जो फिल्मों के सामने बैठकर बड़े खुशी से देखते हैं और अपने पैकेट से 1000-2000 निकालते हैं, समझते हैं कि इन्होंने बहुत बड़ा कारनामा किया। पैसे देकर गंदी चीजें सीख कर आने वाली हमारी कौम है, पैसे देकर बुराई सीख कर आती है हमारी कौम। ये स्टार्स गंदी बातें इसलिए सुनाते हैं ताकि लोगों को मजा आए और उनके जेबों को काटे। और इसके पीछे एक दूसरा भी उनसर है, वो उनसर ये है कि ऐसी गंदी बातें सुनाई जाएंगी और गंदी बातें दिखाई जाएंगी, देखने वाले फैंस ऐसी गंदी बातें बोलेंगे और ऐसी गंदी हरकतें करेंगे तो इंसानी नस्ल खत्म हो जाएगी। ये शैतान का अहम हमला होता है कि वो इंसानियत को खत्म करे। इंसानियत को खत्म करने के लिए उसके पास कई तौर तरीके हैं, कई उसके पास उसके जो है नरगे बनाया हुआ है, कई शिकंजे उसने बनाए हुए हैं। कभी किसी लोगों को मेंटली मार देता है, कभी किसी को साइकोलॉजिकल मार देता है, कभी किसी के किरदार को खत्म कर देता है। बहरहाल शैतान इंसान को बर्बाद करना उसका अहम मकसद हम जानते हैं। इन्ना शैतान लकुम अदु फत्तखिज़ुहु अदुव, अल्लाह ने कहा कि शैतान तुम्हारे लिए खुला दुश्मन है, अब इसे आप हमेशा दुश्मन मानिए, कभी भी आपका ये दोस्त नहीं हो सकता। तो इन लोगों के पीछे ये शैतानी सोच है, वो मुआशरे में गंदी चीजों को फैलाने के लिए, मुआशरे के कल्चर को खत्म करने के लिए, मुसलमानों के कल्चर को खत्म करने के लिए, नौजवान नस्ल को बर्बाद करने के लिए ऐसी चीजें दिखाते हैं, ऐसी चीजें दिखाते हैं। वो ऐसे कपड़े पहनते हैं ताकि आप भी ऐसे कपड़े पहने। बस लोग कहते हैं कि वो उनका कल्चर है, हमारा कल्चर है, हम तो सिर्फ टाइम पास के लिए देखते हैं। आज आप टाइम पास के लिए देखेंगे लेकिन बात ये होगा कि ये करने वाले आपके घर में पैदा हो जाएंगे, वैसे ही उनके लिबास होंगे। वो फटा पैंट पहनकर आता है तो आज का नौजवान एक पैंट खरीद कर फाड़ कर पहनता है। मैंने तो समझा कि पैंट फट गया, मैंने उसे पूछा कि भाई तेरा पैंट क्यों फटा हुआ है? वो शर्म आते हुए कहता है कि नहीं नहीं ये स्टाइल है फटा हुआ पैंट पहनना, और सर में कंघी नहीं करना ये आजकल का ट्रेंड है, और सुबह उठकर बगैर चेहरे धोए ऐसे ही सड़कों में उतर जाना ये आज का ट्रेंड है। ये सही बात बता रहा हूं मैं आपको, ये मुआशरे में चल रहा है। सुबह उठकर दांते नहीं रगड़ना, बिल्कुल जानवरों की तरह रहना, ये आज का ट्रेंड है, इसे स्टाइल लोग मानते हैं। नऊज़ुबिल्लाह, ये आज हमारे मुआशरे में देखने को मिल रहा है। ये नस्ल कहां जा रही है, ये कौम कहां जा रही है? ताज्जुब की बात ये है, ये वो कौम है जो अपने आप को मुसलमान कहती है, ये वो कौम है जो अपने आप को इस्लाम के करीब कहती है, ये वो कौम है जो नमाज पढ़ने का दावा करती है, ये वो कौम है जो कहती है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, नहीं कोई मामूद बरहक सिवाय अल्लाह के, और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। मोहम्मद अल्लाह के रसूल का माना क्या है कि मैं डिक्लेयर करता हूं कि मोहम्मद मेरे हीरो हैं, मैं उनका फैन हूं, मैं उनके पीछे चलने वाला हूं, वो जैसे रहते थे मैं ऐसे रहने वाला हूं, वो जैसे बाल मनाते थे मैं वैसे बाल बनाने वाला हूं, जो लिबास वो पहनते थे वो लिबास मैं पहनने वाला हूं। यही माना है मोहम्मद रसूलुल्लाह का। मोहम्मद अल्लाह के रसूल है सबको मालूम है, आप क्यों कहते हैं? आप एक डिक्लेरेशन, एक स्टेटमेंट देते हैं कि जब मैंने उन्हें रसूल मान लिया तो मैं उनकी तवा करने वाला हूं, मैं उनकी उन्हें फॉलो करने वाला हूं। कहां है जो ये कहते हैं कि हम रसूल के आशिक हैं? कहां है जो कहते हैं कि हम रसूल पर मर मिटने वाले हैं? कहां है आपके अमल? यही बुराइयां और साथ दावा, नऊज़ु बिल्लाह, तो धोखा हो गया। तो जी साथियों, ये बुरी बला हमारे सोशल मीडिया में ये गंदी बातें इसलिए फैलाई जाती हैं कि सुनने वाला सुने और उस पर वो अमल करे, नऊज़ु बिल्लाह। और यही जबान जहां गंदी बातें बोलती है, और यही जबान झूठ जैसा खतरनाक गुनाह करता है। जबान ही से झूठ हो सकता है, जिसम से झूठ नहीं हो सकता, जबान ही झूठ बोल सकता है। और झूठ ये बड़े गुनाहों में से अहले इल्म शुमार किया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस में इरशाद फरमाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम में देखा कि एक आदमी को चित लिटा दिया जाता है, उसके आंखों से आंखों को चीरा जाता है, यहां तक के पीछे पहुंचा दिया जाता है, और उसके बाद उसके नाकों से चीरा जाता है, पीछे के हिस्से तक पहुंचा दिया जाता है, और उसके जबड़ों को चीरा जाता है, फीचे के हिस्से तक पहुंचा दिया जाता है, और फिर उल्टा पड़ाके इसी तरीके से फीचे से सामने तक चीरा जाता है। आपने बकरे का सिरा देखा है ना, छिलते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से इसे इस आदमी को छिला जा रहा है, और वो खतरनाक अजाब झेल रहा है, चीख रहा है, चिल्ला रहा है, और जो मलक जिन्हें ये काम दिया गया है वो आराम से इसे छिलते जाते हैं, और चीखता है, इंतहाई दर्द महसूस करता है। जैसे ही पूरा
छील दिया जाता है, पूरा चीर दिया जाता है, फिर ये पूरी चमड़ी अपनी जगह वापस आ जाती है, फिर पूरी चमड़ी बिल्कुल दुरुस्त हो जाती है और फिर चीरा जाता है। ये सिलसिला जारी है, ये सिलसिला जारी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा जिब्राइल से, अरे जिब्राइल ये क्या मुसीबत है, ये क्या हो रहा है इस आदमी के साथ? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राइल ने कहा, या मोहम्मद ये वो आदमी है सुबह होते ही लोगों के दरमियान जाता है और जाकर झूठ फैलाता है। इसका काम ही ये होता है कि झूठ फैलाएं, इसे झूठ फैलाने में बड़ा मजा मिलता है। बस लोगों को झूठ सुनाने में बड़ा इंटरेस्ट और माहिर भी होते हैं, बड़े मजे लेके लेकर सुनाते हैं और सुनने वाले भी अच्छा अच्छा वो आंखें फाड़ फाड़ कर काने खड़ी कर सुनते रहता है और ये साहब खूब झूठ सुनाते हैं। ये आदमी सुनने उसके लिए सजा है, उसके सर को जैसे बकरे का सर छिलते हैं ऐसे छिला जाएगा। बकरे का सर एक मर्तबा छिल सकता है कसाई, दोबारा उस चमड़ी को छी नहीं सकता, लेकिन यहां होगा ये कि बार बार उसकी चमड़ी को जोड़ दिया जाएगा और बार बार उसकी चमड़ी को छिला जाएगा। ये अजा जिंदा होगा, वो जिंदा होगा, चीखता रहेगा, अजाब झेलता रहेगा और चीखता रहेगा, कोई सुनने वाला नहीं। इस तरीके से उसके दिमाग को छीरा जाएगा क्योंकि ये आदमी झूठ बोलता था। खतरनाक अजाबे हैं, खतरनाक अजाबे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा दो कब्र से गुजर रहे थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ये दो कब्रों के अंदर जो भी असहाब हैं उन पर अल्लाह का अजाब हो रहा है। तो सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह कैसे अजाब हो रहा है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अम्मा अहदुहुमा फकाना ला यस्ततिरु मिनल बौल, इनमें से एक आदमी जब भी कजाए हाजत के लिए जाता तो सतरपोश नहीं होता, कजाए हाजत बरमला लोगों के सामने करता, कजाए हाजत बरमला लोगों के सामने करता। दूसरा माना ये कि पेशाब से दूरी इख्तियार नहीं करता, पेशाब के छींटे उस पर उड़ते रहते हैं और ये करके ऐसे ही चले जाता है। इस आदमी को कब्र में अजाब है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इस आदमी पर अल्लाह का अजाब हो रहा है। वो अमल आखर फकान यमशी बिन नमीमा, इसमें से दूसरा जो है ये लोगों के दरमियान चुगलखोरी करता था। ये कौम के पास एक बात सुनता, दूसरी कौम के पास जाकर कहता कि उन्होंने तुम्हारे बारे में क्या बोले मालूम, हाँ वो क्या क्या बोल रहे हैं कि तुम्हें खामोशी जी लगा के और मसाला लगा के ताकि दोनों कौमों के दरमियान खतरनाक फितना हो जाए, दोनों के दरमियान झगड़े हो जाए। इसी को चुगलखोरी कहते हैं, नऊज़ु बिल्लाह। इस ऐसे चुगलखोर के लिए कब्र में अजाब है, अल्लाह हिफाजत फरमाए। एक दूसरी हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यदखुलुल जन्नत नम्माम, जन्नत में ये चुगलखोर दाखिल नहीं हो सकता। और गीबत करना अपने सगे भाई के मैयत का गोश्त खाने के बराबर है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। तो ये जबान की जबान ऐसी चीज है वो जो गीबत करती है, झूठ बोलती है, चुगलखोरी करती है, गंदी बातें करती है, लानत भेजती है, तोहमत लगाती है। तो ये जबान की गलतियां बहुत ज्यादा हैं। इसलिए आज के इस खुतबे में हमारे लिए पैगाम ये है कि इस जबान में काबू लगाएं। ये जबान बेकाबू हो जाए तो सीधे जहन्नम पहुंच जाएगी, जबान बेकाबू हो जाए सीधे जहन्नम में पहुंच जाएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक औरत के बारे में लोगों ने तारीफ की, आखिरी हदीस सुन लीजिए, एक औरत के बारे में लोगों ने तारीफ की, कहा कि वो तो औरत बहुत अच्छी औरत है, नमाजी औरत है, तहज्जुद गुजार औरत है, वो तो रोजे रखती है, बहुत अच्छी औरत है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो औरत जन्नत में जा नहीं सकती जिसके पड़ोसी उसकी जबान की नहुसत से महफूज ना हो, उसकी जबान की नहुसत से महफूज ना हो। इशारा ये कि ये औरत अच्छी है लेकिन इसकी जबान ठीक नहीं, इसके किरदार ठीक नहीं, लोग इससे परेशान हैं, इसके आमाल हैं लेकिन इसकी बुराइयां उससे ज्यादा हैं। जब किसी की बुराइयां ज्यादा हो जाती हैं वो सीधे जहन्नम में पहुंचाती हैं, अल्लाह हिफाजत फरमाए। आज के इस खुतबे में पैगाम ये है कि आप सोचने से बोलने से पहले सोचें, जबान इस्तेमाल करने से पहले सोचें, एक मिनट के लिए ब्रेक ले लें, सोचें कि मैं क्या बोल रहा हूं, उसके बाद बोलें। जैसे ही धड़ल्ले से जो चाहे जबान में आए बोलते रहेंगे तो सीधे जहन्नम ये जबान पहुंचा देगी। हदा बिल्लाही तौफीक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।